अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आप सब खैरियत से होंगे। लाइव रिसाइट के साथ आज मैं कहवे की रेसिपी आपसे शेयर करूंगी जो कि बहुत अच्छी और फ़ायदेमंद है बड़े और बच्चों के लिए। आजकल मौसम चेंज होने की वजह से नज़ला, ज़ुकाम, खांसी बड़ों और बच्चों के लिए ये बहुत फ़ायदेमंद मुफीद है और आप घर में ज़रूर ट्राई करेंगे। 2 कप मैंने पानी और इंग्रेडिएंट्स मैंने आप ऊपर मेंशन कर दिए हैं ताकि आपको कोई मसला ना हो। ये आप घर में ज़रूर ट्राई करें और इसका फ़ीडबैक लाज़मी मुझे दीजिए। और इसके बहुत से फ़ायदे हैं, स्पेशली उनके लिए जिनको नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और मौसम चेंज होने की वजह से काफ़ी मसले बनते हैं, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए। और इनको आप ज़रूर ट्राई करें और घर में बनाएं। ये सेहत के लिए भी बहुत अच्छा है। और इसमें मैं हनी ऐड कर रही हूँ। हनी ऐड करने का मकसद ये है कि आप इजीली इसको पी सकते हैं, छोटे बच्चे भी इसको इजीली पी सकते हैं और शौक़ से पी सकते हैं। कहवा तैयार है। आप इसकी लुक और इसकी रंगत चेक कर सकते हैं, कितना खूबसूरत इसका कलर आया है। और आप मुझे लाज़मी बताएं। कहवे को तो आप अपनी ज़रूरत बना लें, खाने के बाद आपको लाज़मी पीना चाहिए, ये बहुत फ़ायदेमंद होता है। और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी फ्रेंड बन जाएं।